खोलो अभी, कुछ नहीं बोलेंगे हम। खुल जा खुल जा खुल जा, वे खुलेगा अभी। ऐसे तुम वॉलीबॉल खोल जाता है, मैं शायद वहाँ जाते समय MIC देखिएगा बता टाइम में भूल गया। आ जाएगा आ जाएगा गाइस यहाँ पर। खोलो बिहार के लाला खुला, खुल गया। जिया तू हजार सारा, थैंक यू दिल से, स्वागत नहीं करोगे हमारा। जिया है बिहार के लाला, अरे जिया तू हजार साला, जिया है बिहार के लाला, जिया तू हजार साला, जिया हो तू भोर बाबा, सबका बदला लिया जाएगा। तू हजार साला, जिया तू हजार, तनी नाची के तो हो गया। तनी गाई के अब हम जा रहे हैं तनी ऊपर। नाची गाई सबके मन बहलावा रे भैया, तनी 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 नाची गाई सबके मन बहलावा रे भैया। इसके कारण मारते हो। रूम से बाहर करते हुए मेरा पूरा कब्जा कर लो। निकलो निकलो अपना रूम में फिर जाइए। आजा फिर इधर आओ, इधर साइड में चलो चलो हमारे बेचो हमारे फाइट लगी हो हमारे पैसा। ये छुटकनिया फोन मेरे सामने निकाला, दिखा दिया अपना गाड़ी का बच्चा। कौन जाएगा था वो तो कहा लगता है हम बाथरूम मिल जाएगा मुझे लाल रे लाला भैया भैया भैया, तोरा मगही सान निराला भैया भैया भैया, तेरे पुरख जिए अंधेरा और तूने जना उजाला, तेरे पुरख जिए अंधेरा और तूने जना उजाला, पूरा रा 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 रा। हृदय भैया ओए प्रणाम। तेरे गुण पखानी गंगा, तेज से है आग झुलसता, तेरे कंधे चढ़ के सूरज आकाश में रोज पहुंचता, हर जिया तू प्रणाम हृदय भैया। तनी घूम घाम के, तनी धूम धाम से, पूरा जो मेरे लाइट लगा रखना, तनी धूम से लाइक धाम मेरा से, फोन तनी तान खींच के तान से दिखाते ही पीसी एक्सपेरिमेंट करूँ। तनी तान खींच के तान नहीं, लाइट है मेरा। तनी नाची गाई सबके मन बहलावा रे भैया, तनी नाची गाई सब कर दिल बहलावा रे कब से रह रहे हैं? तनी 2015 साल रह रहे हैं। तनी गाई के तनी के बोल पे गीत सुनावा रे भैया, तनी तीखे तीखे ढोल पे ढोल बजावा रे भैया, तनी झाड़ उठा के ताल
यूपीएससी बैन कर दूं मैं भगवान जी को ये गरीबी में आता है मत दिया कर ये ठीक है तेरे तो ब्याह तो तेरे के पास ये नहीं ठीक है गुड नाइट चावल बनाते थे चाय पीते थे उसके बाद टाइम ही नहीं बचता था चलो देखें वीडियो नहीं देखें आप छोड़िए यही है मेरा हंटेड हाउस का राज इसका मालिक श्रीमती क्या नाम है आंटी ये मालिक का घर श्रीमती क्या नाम है कुछ होगा जानते हैं उसका चलिए मिलते हैं अपन नेक्स्ट वीडियो में अब स्टार्ट करना है अपना पढ़ाई थैंक यू गाइस